बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मेरे दोस्तों, ये है टोयोटा कोरोला 1.6 2013-14 मॉडल है और मैनुअल ट्रांसमिशन है। और ये जो है ये बहुत ज़्यादा मिसिंग कर रही है और गाड़ी की फ्यूल एवरेज भी गिरी हुई है, मिस फायरिंग भी कर रही है, पिक भी गाड़ी की नहीं है। इस तरह की इशू है। एक और चीज़ जो इसकी गाड़ी के अंदर है वो ये है कि लॉन्ग स्टार्टिंग गाड़ी की बहुत ज़्यादा है। गाड़ी की लॉन्ग स्टार्टिंग बहुत ज़्यादा है। अब मिस फायरिंग भी चेक करनी है, लॉन्ग स्टार्टिंग भी चेक करनी है, पिक भी चेक करनी है। सारे काम हमने चेक करने हैं इसके। तो शुरू करते हैं काम, चेक करते हैं चली कितनी है। 1,66,000 किलोमीटर चली हुई है। चेक करते हैं इसमें क्या इशू है, स्कैन कर लेते हैं। तो देखें वीडियो पहले चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पे क्लिक करें ताकि आपको अच्छी वीडियो मिलती रहे। तो देखें वीडियो। कंप्यूटर स्कैनिंग गाड़ी की है ना, तो कोड दिया है इसने क्रैंक पोजीशन सेंसर का, केम पोजीशन सेंसर का, और इसने दिया है P104। तो गाड़ी वाले ने पूछा है तो वो कहते हैं कि मैंने इसका टाइमिंग का सारा काम करवाया है, टाइमिंग एडजस्टर वगैरह मैंने चेंज करवाया है। तो ये जो इसके एरर आ रहे हैं ये टाइमिंग के हैं। तो इन कोड को पहले क्लियर कर लेंगे। जो P104 है ये हम चेक कर लेंगे, फ्यूल प्रेशर चेक कर लेंगे इसका, और फ्यूल इंजेक्टर चेक कर लेंगे इसके, जो लॉन्ग स्टार्टिंग ले रही है। और ये जो टाइमिंग का कह रहे हैं तो इसका VVT जो है सोलोनाइट, वो दोनों चेक कर लेंगे। तो मैं आपको पहले दिखाता हूँ मरना खोल के कि ये कहाँ लगे होते हैं इसकी सोलोनाइट। इसका आप टॉप कवर उतारेंगे तो ये दो लगे हुए हैं जी, एक ये लगा हुआ है और एक ये पीछे लगा हुआ है। और मसला इसका टाइमिंग का आ रहा है क्योंकि इसकी ड्यूल केम होती है, ये उसका कोड आ रहा है टाइमिंग का। फाड़ करते हैं गाड़ी की क्लियर। तो फाड़ जो है वो क्लियर हो गई है इस टाइम। तो अब हमने गाड़ी को करना है स्टार्ट और चेक करनी है इसकी कोयल। गाड़ी के अंदर बहुत ज़्यादा झटका है, मिस फायरिंग बहुत है। तो पहले चेक कर दें इशें कोयल देखें आप, इसकी शार्ट है अच्छी खासी जो है ना, इशें कोयल की शार्ट कर रही है। ये जो है ना ये तो चेंज नहीं करनी पड़ेगी जो कोयल है। तो गाड़ी झटके मारी है वो फॉल्ट इसकी कोयल क्या, मगर अभी स्पार्क प्लग खोल नहीं वो दिखाने हैं आपको कि उनकी क्या सूरत हाल है। इशें कोयल उसकी शार्ट है, देख रहे हैं आप, सारी की सारी शार्ट है, चारों की चारों। जो हम चेंज करेंगे अब आपको दिखाते हैं इसके स्पार्क प्लग। किट है 14 मिलीमीटर की, इसके स्पार्क प्लग होते हैं 14 मिलीमीटर के। जैसे ही मैं डाल रहा हूँ तो फ्री घूम रही है क्योंकि इसके अंदर जो लगा हुआ है स्पार्क प्लग वो ओवर साइज का लगा हुआ है। अब देखते हैं किस साइज का लगा हुआ है। 3 मिलीमीटर से नहीं खुल रहे और 16 मिलीमीटर से ट्राई करते हैं। स्पार्क प्लग खुलते नहीं खुलते। खोलो यार, ये खुल जाएगा इंशाल्लाह। ये तो इसमें 16 मिलीमीटर स्पार्क प्लग लगे हुए हैं, ये गलत है, ये गलत। मिशन कोयल शार्ट है। ये स्पार्क प्लग भी चेंज करने पड़ेंगे क्योंकि ये स्पार्क प्लग इसकी है ही नहीं है। हाँ ये गलत है ना सर, हाँ ये गलत है। ये डले हुए होंडा सिविक के, और ये देखिए ज़रा, एक तो होंडा सिविक की है और ऊपर से जो गाड़ी आपकी आप कह रहे हैं ना गाड़ी अब नॉर्मल सी है और मिसिंग कर रही है और तो आपको फील आ रही है उसकी जैसे झटके, गाड़ी झटके मार रही है। ये देखिए क्रैक है। ये असल ये स्पार्क प्लग नीचे जाके फंस जाते हैं, ये होते मोटे स्पार्क प्लग है। तो ये देखिए ना, ये सारा क्रैक होते हैं, सारा क्रैक है ये एक, और ये इसकी है ही नहीं है। तो मैं आपको दिखा दूँ इसके कौन से होते हैं। ये है जी इसका फ्यूल पंप, और फ्यूल पंप इसका लीक है, ये भी चेंज करना पड़ेगा। यहाँ से प्रेशर लीक हो रहा है, जितना मर्जी क्लिप लगा लें आप, प्रेशर यहाँ से लीक करेगा। एक तो फ्यूल फिल्टर का पाइप के ऊपर लगा हुआ है क्लिप और वहाँ से लूज़ है और वो लीक कर रहा है। दूसरा इसका जो इसका स्टेनर है उससे काले कलर का जो कार्बन है वो निकल रहा है क्योंकि मोटर लगी होगी, वो भी चाइना की लगी हुई है, वो दिखाते हैं अभी आपको। तो दूसरी वाली मेरी गाड़ी 22 तक भी करती रही है, अभी थोड़ी सी उसने कम की है। ये इस गाड़ी की अच्छी होती है, मैं गाड़ी आपकी स्टॉप है ना जी, फ्यूल पंप भी चाइना का है, फिल्टर भी इधर है। ये जो कार्बन है ना, ये कार्बन इस मोटर की वजह से आ रहा है। चलो में आई है मोटर, और ये 1.6 है, बड़ी मोटर है ना, और ये मुकम्मल पंच हुआ है।
यहाँ से लीक नहीं है असल। इसके बाद भी लीक चेक करना ज़रूरी है। आते हैं स्पार्क प्लग SC20HR 14 मिलीमीटर साइज होता है। ये इसके ओरिजिनल स्पार्क प्लग हैं। अब वो कोयले जो टूटी हैं इसकी, वो भी इसीलिए टूटी हैं, इसीलिए ख़राब हुई हैं कि स्पार्क प्लग लगाए गलत है। मैं आपको दिखाता हूँ कि स्पार्क प्लग क्यों ख़राब हुए हैं, कोयलें क्यों ख़राब हुई हैं। अब ये है ना स्पार्क प्लग इसके ओरिजिनल, ये हम चेंज करेंगे। 80,000 किलोमीटर ये कंपनी क्लेम करती है और 1 लाख किलोमीटर चलते हैं आराम सुकून के साथ। ये थोड़े मोटे हैं ये मोटे हैं हाँ जी। और जो कोयले ये ऐसी की पतली होती हैं की है ना जी, ये फिट हो गया जी। ठीक है जी। अब ये स्पार्क प्लग ये देखें ना, हो ना क्रैक, देख रहे हैं ये इन प्लग ने ही कोयले ख़राब की है। ये इंजन में इस तरह लगाने तक, वरना तक ये टिप ख़राब ना हो। ये है कि ये फ्यूल पंप हमने चेंज कर दिया है मुकम्मल इसका, क्योंकि वो जो पहले वाला फ्यूल पंप था वो लीक था। अब इसको चेक करें हम प्रेशर, तो ये माशाल्लाह 40 के ऊपर होल्ड है। देख रहे हैं आप, बिल्कुल बेहतरीन इसका होल्ड है और 45 पे ये प्रेशर का गया है इस नई गेज के ऊपर। तो पंप इसका माशा ठीक है। और जो फ्यूल इंजेक्टर हैं ये भी चारों के चारों लीक है, ये चेक किए हम लोगों ने, ये भी अच्छे खासे लीक कर रहे हैं, ये भी चेंज करने पड़ेंगे। एयर इनटेक से ऑयल निकल रहा है अच्छा खासा। पीसीबी वाल को भी खोल के चेक करेंगे और एयर इनटेक को साफ़ करेंगे। और फ्यूल इंजेक्टर हम लोगों ने मुकम्मल के मुकम्मल जो है ये मंगवा लिए हैं, चेक कर लिए हैं, टेस्ट कर लिए हैं, ये लीक नहीं है, ये ठीक है। ये हम मुकम्मल के मुकम्मल इसके अंदर फिट कर रहे हैं। चारों चारों फ्यूल इंजेक्टर काबली अच्छी तरीके से, एक तो इसके रिंग और सीलें चेक कर ली हैं, वो भी ठीक है और वो भी ओके है। क्योंकि जो इंजेक्टर मंगवाए हैं साथ उसके साथ सीलिंग में आई हैं। और चारों के चारों कोयलें चेंज कर रहे हैं। आगे वाले बूट फटे हुए हैं, हम बूट भी चेंज कर सकते हैं। गाड़ी वाले कहते हैं एक दफ़ा मुझे काम करके दे, बार बार मेरे ऐसे आना होता नहीं है। तो फिर मुकम्मल इसकी जो कोयलें मंगवा ली हैं। जब भी आप 1.6 करोला के अंदर, जो 1.8 गारंटी के अंदर आप लगाएं कोयलें, तो प्रियस की जो काबरी कोयलें हैं वो लगाएं, वो लॉन्ग लाइफ होती हैं और अच्छी होती हैं। ये आप देख रहे हैं चारों चारों जो कोयलें हैं, ये चारों नहीं बल्कि 5 हैं, 4-5 हैं। अगर कोई अगर ख़राब हुई तो इस से ले लेंगे। और ये है इसका पीसीबी, इसको हम साफ़ करते हैं, यही ठीक हो जाएगा। इसको गंद से भरा हुआ है, ये ख़राब नहीं है। सिर्फ उसको साफ़ करेंगे तो यही काम करना शुरू कर देगा और ये चेंज करने की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए ओके हो गया। ऑक्सीजन सेंसर जो है वो अल्ट्रासोनिक हो रहा है और जो ऑक्सीजन सेंसर 1 है ये भी अल्ट्रासोनिक हो गया माशाल्लाह। इसको फिट कर देते देखिए बिल्कुल साफ़ हो गया है। और ये देखिए आप इंजन के पीछे देखिए आप कितनी सफाई की हम लोगों ने। एक चीज़ जो फिट हो गई है और एयर इनटेक बिल्कुल क्लीन हो गया इसका और फिट हो गया है। और अब जो इसके एयर के पैप हैं ये हम चेंज कर रहे हैं। ये वाला एयर वाला पैप जो है ये ख़राब है, ये हम चेंज कर रहे हैं। थ्रॉटल बॉडी हम टाइट कर रहे हैं, इसकी फिट कर रहे हैं। अब बारी आ गई है कैटालिटिक कन्वर्टर की, वो आपको दिखाते हैं। आप देखें कैटालिटिक की हालत क्या है, देखिए आप कितना चौक है ये, कुछ सुराख खुले हुए हैं बगैर, सारा चौक है ये। इसको करते हैं क्लीन। अब आप देखें इसका ऑक्सीजन सेंसर 2 कितना कार्बन से भरा हुआ है, कोई सुराख खुला इसका नहीं। अब इस कैटालिटिक को हम ना कैट जेल से साफ़ करेंगे, कैट जेल से। ये जो लिक्विड है ना ये जेल नुमा लिक्विड है, जिसका कैटालिटिक बहुत गंदा होता है ना, उससे इससे हम साफ़ करते हैं। ये हम कैटालिटिक के जितने सुराख हैं वहाँ ये जेल से हम डाल देंगे, तो वहाँ कुछ देर ये जेल पड़ेगी, खुद सुराख के अंदर साफ़ करके बाहर निकल जाएगी और कैट डैमेज भी नहीं होगा। ये आज मैं दिखा रहा हूँ, इससे पहले कभी दिखाया नहीं मैंने आपको, क्योंकि ये भी नया हमारे पास आया है कैट जेल। तो ये बहुत ही अच्छी चीज़ है। अभी आप देख रहे हैं ये किस तरह सफाई करता है कैटालिटिक की। पहले हम इसको पानी से साफ़ करेंगे ना तो साफ़ पानी आएगा, देखना जी आप। देख रहे हैं बिल्कुल साफ़ पानी आ रहा है। थोड़ी देर बाद सारा काम निकलना शुरू हो जाएगा। अब आप देखें किस तरह काम निकल रहा है, ये देखें, देख रहे हैं सही साफ़ करता है ये। जो कैटालिटिक बिल्कुल चौक हो, क्योंकि इस गाड़ी का जो कैटालिटिक था बहुत चौक था, इसलिए हम करते हैं। हर गाड़ी का नहीं करते, जो बहुत ज़्यादा चौक हो बंद हो उससे करते हैं।
अगर जो नॉर्मल लोग सब वो हम करते हैं कैट वाई लीवर के साथ, ये आप देख रहे हैं, अब सही साफ़ हुआ है। अब आप देखिए कर्नाटक कितना साफ़ हुआ है, देख रहे हैं आप, एक एक सुराख खुल गया है, ना कैट डैमेज हुआ और साफ़ भी हो गया, माशाल्लाह बेहतरीन हो गया। एयर पैप लगाओ। ओके, माशाल्लाह गाड़ी काम मुकम्मल हो गया। गाड़ी करते हैं स्टार्ट। माशाल्लाह गाड़ी ने फ़ौरन स्टार्टिंग ली है, हाफ सेल्फ स्टार्ट हो गई है और गाड़ी ने कोई वाइब्रेशन नहीं की। पहले गाड़ी अच्छी खासी कामती थी, झटके लेती थी, मिस फायरिंग करती थी, फिर गाड़ी स्टार्ट होती थी क्योंकि प्लग इसका क्रैक था और लगे हुए थे 60 मिलीमीटर के। ये जुल्म है इस 2ZR के इंजन 2ZR के इंजन के अंदर 16 मिलीमीटर के जाते 40 मिलीमीटर के डेंसो के स्पाप लगाते हैं। SC20 अच्छा है, मैंने काफ़ी दफ़ा बताया वीडियो के अंदर। और इसके एयर पैप लीक थी, ईशन कोयल अगर फट गई थी, उनके अंदर करंट कमज़ोर था, चारों चेंज की। फ्यूल इंजेक्टर लीक कर रहे थे, फ्यूल पम्प का जो प्रेशर वो भी लीक था, क्लिप लगा हुआ था उसके ऊपर, वो भी हमने चेंज किया। मतलब जो चीज़ हमारे सामने आई है हमें छोड़ी नहीं, क्योंकि अगर आप यहाँ पे कंप्रोमाइज़ करेंगे ना किसी चीज़ के ऊपर भी, तो आपकी सारी मेहनत दरी की धरी रह जाएगी। अब यहाँ भाई कहते हैं जी आपने सारा काम चीज़ें चेंज करनी, चीज़ें ख़राब तो हम चेंज करें ना, ख़राब है तो चेंज करनी पड़ेंगी, अदरवाइज़ मसला हल नहीं है। आप जो मर्ज़ी कर लें, अगर आप स्पार्क प्लग करके मिस फायर कर रहा है, ईशन कोयल मिस फायर कर रही है, फ्यूल पम्प का प्रेशर लीक हो रहा है, इंजेक्टर लीक कर रहे हैं, तो आप क्या कर सकते हैं, तो चेंज करना ज़रूरी होते हैं। तो माशाल्लाह काम कम होगा। गाड़ी देखें किस तरह गाड़ी स्टेबल, गाड़ी खामोश हो गई है। तो इतना अच्छी स्टार्टिंग और इतनी अच्छी स्मूथनेस गाड़ी के अंदर, RPM बिल्कुल लो हो गए हैं। और पहले RPM सिर्फ ऊपर नीचे होते हैं। असल ये है कि जब हम गाड़ी की ट्राई लेते हैं तो उस टाइम ज़रा गाड़ी की तरफ ध्यान होता है। आप साथ कभी वीडियो शेयर कर सकते नहीं है फॉल्ट क्या कर रही है गाड़ी, तो अच्छे खासे इसके अंदर फॉल्ट थे और माशाल्लाह काम मुकम्मल हो गाड़ी का, बिल्कुल बेहतरीन होगी गाड़ी। स्कैन किया तो माशाल्लाह कोई कोड नहीं है, बिल्कुल नॉर्मल है गाड़ी, बिल्कुल ओके है। और ये देखें इसकी RPM, $650। जब हम फुल ट्यूनिंग करते हैं तो RPM गाड़ी के लो हो जाते हैं, बाद में गाड़ी के RPM स्टेबल हो जाते हैं। तो माशाल्लाह काम मुकम्मल हो गया। वीडियो अच्छी लगी है, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आपको अच्छी वीडियो मिलती रहे। नमाज़ 5 टाइम कैम करें, दूसरी पढ़ें, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।